हेलो, वेलकम ऑल इन आईसीटी इको फॉर यू चैनल। हार्टली इनवाइट यू ऑल इन आईसीटी इको फॉर यू चैनल। माय सेल्फ कृपेश नायक, हर एक मेंबर्स स्टूडेंट्स जो भी इस चैनल को देख रहे उन सभी का स्वागत है आईसीटी इको फॉर यू चैनल में। आईसीटी के फॉर यू चैनल जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं की वो स्टूडेंट सब्सक्राइब करें, ताकि आगे का सेशन हम इसी प्लेटफॉर्म से, इसी चैनल से हम आगे बढ़ाएंगे। दोस्त वर्ष स्टिल नॉट सब्सक्राइब, प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल एंड प्रेस आइकन बटन ऑफ बेल सो दैट यू कैन इजीली फाइंड आउट ऑल द नोटिफिकेशन इन योर लैपटॉप और कंप्यूटर और मोबाइल। एंड ऑल्सो दोस्त वर्ष स्टिल नॉट इंस्टॉल माई ऐप, प्लीज इंस्टॉल फ्रॉम प्ले स्टोर। The name of the app is ICT Eco for you. Repeat here, ICT Eco for you. Just you have to install it. It's a question of only 5 KB, and you can easily install this in your mobile in Android version. So, and if you have any doubt regarding chapter or regarding this video, please comment me in my comment box. Here you have some information number for 9662532418. It is my WhatsApp number, so that you can easily comment on my same number. Or you have any doubt, please contact me on my email address that you've seen in your mobile. Now today we are going to discuss chapter number 5, Poverty, Gujarat Madhyamik Shikshan Board, and myself Krupesh Nayak welcome you all here. In recent past, we are already fourth chapter completed, and be prepare for the test. Some of the questions of poverty are also you can find out in comment box, so that you can easily check your knowledge, test your knowledge regarding this test. So there is possibility of this poverty may be in two part, one and two, or it will be completed in one part. So if not possible in one part, then you have to keep watching second part of this chapter from this channel. So please subscribe this channel and get notification. So let's start. In this chapter we are going to discuss meaning of poverty, nature of poverty, indicators of poverty, causes of poverty, measures to reduce poverty. इस चैप्टर के अंदर हम जो भारत के अंदर जो गरीबी है बहुत सारी, उनके बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। उनका नेचर कैसा है, उनके इंडिकेटर्स यानी उनके निर्देशक कौन कौन है वो भी हम देखेंगे, कॉजेस कौन से रीजन से पॉवर्टी इंडिया में है वो भी हम कर देखेंगे, और उस पॉवर्टी को रिड्यूस करने के लिए गवर्नमेंट क्या कर सकती है, कौन से मेजर्स, कौन से स्टेप गवर्नमेंट लेगी कि पॉवर्टी का जो रेशियो है वो कम कर सके। तो लेट्स स्टार्ट हियर। इंट्रोडक्शन फर्स्ट। पॉवर्टी इज अ सच सिचुएशन एग्जिस्टिंग इन द इकोनॉमी अंडर विच वन क्लास ऑफ इकोनॉमी इज अनेबल टू फुलफिल द मिनिमम बेसिक नीड्स। In the most of the developing economic where the per capita income is very low and there exists high level of income inequality, a large proportion of the poor population cannot enjoy a healthy life because of inability of the minimum basic requirement as nutritious food, shelter, air, clothes, proper housing facility. On the other hand, rich resourceful class enjoy his income and his standard of living due to existing economic inequality in the country. The society faces dissatisfaction, restlessness, hatred and the class conflict. According to HDR 1977, economic development is a resources and human development is a goal. So it is expected that economic development should result in reduction in poverty. Unless there is reduction in the income inequality and poverty, economic development cannot be said to be the development in true sense. Poverty eradication was one of the main goals of some of the 5 years plan in the contest, especially in the 5th year plan and the following plans. Poverty eradications and eradication special programs and schemes were started, but poverty could not be reduced to the target level. तो इस मोबाइल युग के अंदर, इस डेवलपिंग के युग के अंदर जो हम फर्स्ट पैराग्राफ में हमने देखा कि अगर those who are not fulfill their
बेसिक रिक्वायरमेंट, अगर अपने खाने पीने के लिए रहने के लिए अगर उसके पास कुछ नहीं है तो वो पुअर पर्सन कहलाएगा। इकोनॉमी के अंदर दो तरह के पार्ट हो गए हैं, रिच बिकम ए रिचर, पुअर बिकम ए पुअर। तो जो रिच पर्सन है उनको फूड, शेल्टर, हाउस, फैसिलिटी ये नहीं मिल रही है, और अगेंस्ट जो रिच पर्सन है वो सेटिस्फेक्शन से अपनी लाइफ जी रहे हैं, ड्यू टू मेन रीजन ऑफ इनइक्वलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। इनकम अलग अलग है, तो एक जो हमारा क्लास है वो अच्छी तरह से एंजॉय कर पा रहा है इनकम से, अपनी नेशनल इनकम से बहुत सारे शेयर उनके हाथ में आ रहे हैं, और दूसरा जो ऐसा है जो पुअर पर्सन के पास ज्यादातर आ नहीं रहा। तो ये दोनों के बीच का जो गैप है उनसे पूरी सोसाइटी के अंदर, पूरे कंट्री के अंदर डिससेटिस्फेक्शन, रेस्टलेसनेस, हार्ड आर कॉन्फ्लिक्ट आर कमिटेड। 1977 के अंदर इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज द रिसोर्सिस एंड ह्यूमन डेवलपमेंट इज द गोल, यहाँ पे दो बात बताई गई 1997 के अंदर HDR ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के अंदर, के इकोनॉमिक डेवलपमेंट इज अ रिसोर्स एंड ह्यूमन डेवलपमेंट इज गोल, गोल है ह्यूमन डेवलपमेंट। सो इट इज एक्सपेक्टेड दैट इकोनॉमिक डेवलपमेंट शुड रिजल्ट इन द रिडक्शन इन द पुअर्टी। तो इसका एक ही मकसद है कि हमें ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंक्रीज करना है। ह्यूमन डेवलपमेंट हमने थर्ड चैप्टर के अंदर, PQLI हमने थर्ड चैप्टर के अंदर डीप में देखा, जिसके अंदर बहुत सारे एक्सपेक्टेड एज, चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट, एजुकेशन, ये सभी ह्यूमन डेवलपमेंट के रिलेटेड थे। तो सभी स्टूडेंट को अच्छी तरह से ये बात पता होगी कि इस गरीबी के साथ, पुअर्टी के साथ जो भी एस्पेक्ट है, अदर एस्पेक्ट, वो भी कंसिडर करने पड़ेंगे, तब जाके इकोनॉमिकल डेवलपमेंट हो पाएगा। तो फायर प्लान के अंदर बेसिकली हर एक फायर प्लान के अंदर एक मकसद है कि पुअर्टी को इरिगेट करे। फिफ्थ ईयर्स प्लान के अंदर बहुत सारा उसके ऊपर जोर लगाया गया, बहुत सारे स्कीम इंप्लीमेंट की गई, और एक टारगेट बना हर एक फायर प्लान का कि वी हैव टू रिड्यूस और इरिगेट अवर पुअर्टी। नाउ विद द हेल्प ऑफ दिस वी आर कम टू नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज मीनिंग ऑफ पुअर्टी। अ सिचुएशन वेयर अ मेजर पोर्शन ऑफ द पॉपुलेशन कैन नॉट इवन सेटिस्फाई देयर मिनिमम रिक्वायरमेंट आर से टू बी पुअर। पुअर किसे कहेंगे हम, किसे कहेंगे कि अगर कोई इकोनॉमी के अंदर अपनी मिनिमम रिक्वायरमेंट यानी खाना पीना, हवा, पानी, खुराक, ये सभी हमारे जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, अगर उसके ऊपर हम नहीं अच्छी तरह से अपनी इनकम को शेयर कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, ये नहीं कर पा रहे हैं, ऐसे सिचुएशन से अंदर अगर मिनिमम रिक्वायरमेंट भी अगर हम नहीं फुलफिल कर पाएंगे, दैट वी आर नोन एज ए पुअर पर्सन। इफ अ लार्ज लार्जर पॉपुलेशन इज लिविंग बिलो द मिनिमम रिक्वायरमेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, देयर एग्जिस्ट वाइड स्प्रेड पुअर्टी। जो मिनिमम लेवल है, मिनिमम लेवल कैसे डिसाइड करे, वो मिनिमम लेवल को कौन डिसाइड करेगा, वो सभी हम बाद में पढ़ेंगे। मगर जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है उसके ऊपर बहुत सारे लोग अगर नहीं जा पा रहे हैं तो वो पुअर है, और सोसाइटी के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इतनी इनकम नहीं है कि मिनिमम रिक्वायरमेंट वो फुलफिल कर पाए। इन मोस्ट ऑफ द इंटरप्रिटेशंस ऑफ पुअर्टी एंड एवरेज स्टैंडर्ड ऑफ द लिविंग इज कंसिडर एज अ बेस एंड एग्जिस्टिंग इनइक्वलिटीज इन द सोसाइटी आर शोन, हेंस देयर एग्जिस्ट अ डिफरेंस इन द लेवल ऑफ पुअर्टी। इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ पुअर्टी कैन बी डिवाइडेड इंटू टू पार्ट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, ये बात ध्यान में रखे, सेक्शन बी और सेक्शन सी के लिए या सेक्शन ए और सेक्शन बी के लिए यहाँ पे दो बात बताई गई है कि पुअर्टी कैन बी डिवाइडेड इंटू टू पार्ट, ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न। ट्रेडिशनल मीन्स इनकम पुअर्टी, कीप इन माइंडेड देर इज अ वन अनदर सिनोनिम्स आर दैट, ट्रेडिशनल मीनिंग इज नोन एज डैश, दैट इज कॉल्ड इनकम पुअर्टी, एंड मॉडर्न मीनिंग ऑफ पुअर्टी दैट इज कॉल्ड नॉन इनकम पुअर्टी। सो हियर अकॉर्डिंग टू इनकम डेफिनेशन ऑफ द पुअर्टी, अ सर्टेन नॉर्मेटिव मिनिमम लेवल ऑफ पर कैपिटा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर रिक्वायर्ड टू सर्टेन मिनिमम बेसिक नीड्स एंड सर्विस इज कॉल्ड पुअर्टी लाइन। सबसे पहले हमें डिवाइड करनी है दोनों के ट्रेंड को पुअर्टी लाइन से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हियर वन इन सेक्शन बी वन शॉर्ट आंसर फॉर यू, व्हाट इज पुअर्टी लाइन, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर बोर्ड एग्जाम, व्हाट इज पुअर्टी लाइन। तो अकॉर्डिंग टू द इनकम डेफिनेशन ऑफ पुअर्टी, अ सर्टन नॉर्मेटिव मिनिमम लेवल ऑफ पर कैपिटा, पर कैपिटा डेट इज पर पर्सन इनकम, अगर एक व्यक्ति, एक पर्सन किसी फैमिली के अंदर वो कमा रहा है तो नेशनल इनकम से वो डिवाइड होकर अपने
पूरे परिवार का गुजारा कर रहा होगा। तो पर कैपिटा इनकम डेट इज टोटल नंबर ऑफ नेशनल इनकम आर डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ पर्सन। तो पर कैपिटा कंजम्पशन के अंदर अगर जो कंजम्पशन करने के लिए उसके पास मिनिमम बेसिक नीड्स और सर्विस को जो भी वो मिनिमम खाना पीना वो मिनिमम बेसिक नीड्स और सर्विस को अर्न करने के लिए एंजॉय करने के लिए अगर उसके पास पर कैपिटा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का लेवल जो मेंटेन किया है गवर्नमेंट ने वो नहीं है तो वो पॉवर्टी लाइन है। पॉवर्टी लाइन इट इज लाइन एट विच एटलीस्ट मिनिमम इनकम शुड बी स्पेंड। अगर उसके पास उतनी इनकम एक्सपेंडिचर करने के लिए नहीं है तो वो पॉवर्टी लाइन के नीचे है। ऑल पीपल हु हैव लेस देन रिक्वायर्ड इनकम और स्पेंड लेस देन रिक्वायर्ड मिनिमम एक्सपेंडिचर आर सेड टू बी पुअर। वो जो पॉवर्टी लाइन है उतना भी वो नहीं कर पा रहे हैं तो उस लाइन के नीचे जो भी पर्सन है दैट इज कॉल्ड बिलो पॉवर्टी लाइन और वो सभी पुअर पर्सन है। सो अकॉर्डिंग टू द इंटरप्रिटेशन पॉवर्टी इज अ स्टेट ऑफ स्केयरसिटी इन इंडिया। पॉवर्टी लाइन इज डिफाइंड इन रेफरेंस टू कंज्यूमिंग मिनिमम रिक्वायर्ड कैलोरीज। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हियर द मिनिमम रिक्वायर्ड कैलोरीज इज द मेन बेसिक पॉइंट फॉर द इवेल्यूशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी पॉवर्टी। सो मिनिमम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर रिक्वायर्ड टू गेट मिनिमम कैलोरीज बट इन लिमिटेशन ऑफ दिस मेथड इज दैट इट इज ऑनली शोज द सिचुएशन ऑफ द नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ द फूड और स्टारवेशन। वॉट इज नॉट ऑनली द सिचुएशन ऑफ स्टारवेशन, यहाँ भूख मरा है, यहाँ पे खाना नहीं मिल रहा है, उसी की वजह से पॉवर्टी है, यही बात पॉवर्टी लाइन में बताई गई है। मगर पॉवर्टी इट इज नॉट ऑनली द सिचुएशन ऑफ स्टारवेशन, खाना नहीं मिल रहा है, बेसिक रिक्वायरमेंट नहीं है, यही सिर्फ नहीं है। नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ फूड इज नॉट पार्ट ऑफ ऑनली एंड ऑनली पॉवर्टी। सो सम ऑफ द अदर एस्पेक्ट आर ऑल्सो कंसिडर इन द फर्स्ट ट्रेडिशनल मीनिंग ऑफ द पॉवर्टी इज कंसिडर ऑनली दिस पॉइंट ऑफ व्यू। Only and only it is basic requirement of the minimum calories and on the minimum requirements of the calorie, how many consumption are going to expand. These all are the basic points of our first point, traditional meaning of poverty. Yani traditional meaning of poverty ke andar dimag mein rakhna hai aapko ki sirf calorie ke upar kitna hum minimum kharch kar payenge. Wo ek calorie jo humare jo foods hai उसके अंदर से जो हमें मिलती है उनके ऊपर हम कितना खर्च कर पा रहे हैं, वो अगर खर्च कर नहीं कर पा रहे हैं तो वो हम पॉवर्टी के लाइन के अंदर है। मगर ये जो लिमिटेशन उसकी है उसमें एक ही बात बताई गई है कि ये तो अगर हमें खाना नहीं मिल रहा है यही बात पॉवर्टी से रिलेटेड है, नहीं, बहुत सारी बातें भी पॉवर्टी के साथ रिलेटेड है। सो इन द कॉन्सेप्ट ऑफ मिनिमम रिक्वायरमेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अपार्ट फ्रॉम द फूड अदर नेसेसिटीज सच एज क्लोथिंग हाउसिंग एजुकेशन आई रिपीट अगेन अदर एस्पेक्ट आर ऑल्सो टू बी कंसिडर दैट इज क्लोथिंग हाउसिंग एजुकेशन हेल्थ क्लीनलीनेस प्योर ड्रिंकिंग वाटर आर ऑल्सो टू बी कंसिडर इन द पॉवर्टी concept that is called non-income poverty. That is called non-income poverty. It is a modern thoughts of poverty consideration. Poverty ko consider karne ke liye jo modern concept hai uske andar sirf aur sirf calorie ki baat nahi ho rahi hai ki calorie hame itni chahiye uske upar hame itna kharch karna chahiye to hum poor person hai, magar nahi, modern jo concept hai poverty ka uske andar ek baat batai gayi hai ki according to the modern concept income poverty is one of the important elements of the poverty but it is only reflect the single aspect of the human life. Freedom of the choice in occupation which is available to rich is never available to poor. Jitna rich ke paas hai utna poor ke paas nahi hai. In this context to get a broader meaning of poverty, yahan pe meaning thoda hum broad kar rahe hai इकोनॉमी के अंदर जो पहले कॉन्सेप्ट था नॉन इकोनॉमी सॉरी नॉन इनकम का वो जो ट्रेडिशनल मेथड थी उसके अंदर कैलोरी के ऊपर कितना खर्च कर सकते हैं अगर नहीं कर पा रहे हैं तो हम पुअर हैं, मगर नहीं, मॉडर्न के अंदर बहुत सारी कॉन्सेप्ट को ध्यान में लिया, पीक्यूएलआई एचडीआई को कंसिडर किया, क्लोथिंग हाउसिंग एजुकेशन हेल्थ क्लीनलीनेस प्योर ड्रिंकिंग वाटर दिस ऑल आर द कंसिडर ऑफ दिस पॉइंट ऑफ मॉडर्न इकोनॉमी। सो हियर वी कैन फाइंड आउट दैट गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंडिविजुअल फ्रीडम एबिलिटी of opportunity and life with choice and self-respect should be also considered, should be
considering modern thinking. UNDP, while preparing a development report of HDI, Human Development Index, and SPI, very, very important here, two words is for MCQ or one sentence. Keep in mind that what is full form of HDI, that is Human Development Index, and HPI, very, very important concept here. What is HPI, that is Human Poverty Index, include three important parameters, namely knowledge, health, and standard of living, that we discuss in second and third chapter. जो PQLI और HDI के पैरामीटर है वो भी हम पुअर्टी से उसे ध्यान में ले सकते हैं, जैसे कि नॉलेज, हेल्थ एंड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, अंडर विच लिटरेसी रेट एंड एनरोलमेंट रेशियो कैन बी आल्सो कंसीडर फॉर हेल्थ, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एंड द पुअर पर्सन, दिस ऑल आर शुड बी कंसीडर. नाउ टू पार्ट of non-income poverty, that is traditional part, and income poverty, that is another part. Non-income is the modern part and income poverty, it is traditional part. So we are going to discuss here, 2 points are completed here, it should be maybe possible in section C for 2 marks. Now, nature of poverty. To understand the concept of the poverty more clearly according to its nature, economists have divided poverty into 2 parts, very, very important for 1 marks. How many parts are divided by the economics in poverty? So that is 2 parts. First is absolute poverty and second relative poverty. First, very, very important, keep in mind this, all sabhi student yahan dhyan de, kafi aapke liye important ye question hai, 1 marks ke liye. Poverty ke kitne nature hai, kitne types hai, that is absolute poverty and relative poverty. Now we are going to discuss absolute poverty. एक मार्क के अंदर आपको पूछा जा सकता है बी सेक्शन के अंदर what is absolute poverty, या आपको absolute poverty के बारे में सेक्शन डी के अंदर थोड़ी सी शॉर्ट नोट में भी थोड़ी डिस्कशन करनी पड़ेगी. तो अब जो हम पढ़ेंगे द पार्ट वी डिस्कस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नाउ, सो कीप इन माइंड ऑल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द बोर्ड एग्जाम. There are 3 to 4 questions are there in MCQ or one sentence or maybe possible section D here. So poverty line, first of all, if we want to get the real concept of the absolute poverty, we have to understand about poverty line, then we are going to discuss about absolute poverty. So poverty line, to understand the level of the absolute poverty, the minimum consumption expenditure required to fulfill the minimum physical amount of calories, cereals, pulse, milk, butter, etc. should be studied. Here calorie is come from this type of cereals, pulse, milk, butter. So to understand the level of absolute poverty, the minimum consumption, हमारे पास minimum कितने consumption करने के लिए जेब में पैसे है, हम कितना expenditure कर पा रहे हैं, कितना कर सकते हैं, कितनी हमारी expenditure करने की requirement है, और वो भी minimum जो हमारे बेसिक रिक्वायरमेंट जो है हमारी उनको फुलफिल करने के लिए है, वो लेवल एक डिसाइड होता है, दैट इज कॉल्ड पॉवर्टी लाइन. एंड एब्सोल्यूट पॉवर्टी, द मिनिमम एक्सपेंडिचर ऑफ इनकम रिक्वायर्ड टू सेटिस्फाई द मिनिमम बेसिक नीड्स एंड सर्विस इज नोन एज अ पॉवर्टी लाइन. द पॉपुलेशन हैविंग इनकम और एक्सपेंडिचर बिलो दिस पॉवर्टी लाइन आर सेड टू बी एब्सोल्यूट पॉवर्टी. यानी जो पॉवर्टी लाइन के जो नीचे उनके बिलो जो भी पर्सन है उसे हम पुअर पर्सन कहेंगे, और वो एब्सोल्यूट पुअर कहेंगे क्योंकि उनको मिनिमम रिक्वायरमेंट है, वो भी सेटिस्फेक्शन करने के पैसे नहीं है. यानी कंजम्पशन करने के लिए पूरे मंथ में सपोज 5000 भी नहीं है, 3000 भी नहीं है, 8000 भी नहीं है, मगर वो 5000, 3000, 8000 कैसे डिसाइड होगा, वो लाइन कैसे पुअर्टी लाइन की हम देख सकेंगे, या कैलरी जो हमारे फूड की जो मिनिमम कितनी चाहिए और वो कैलोरी को अर्न करने के लिए हमें कितने खर्च करने चाहिए, और पॉवर्टी लाइन कैसे डिसाइड होती है. अगर पॉवर्टी लाइन हमें पता चले कि ये डिसाइड हुई तो हम पता कर सकते हैं कि हम पुअर है कि नहीं है. तो गवर्नमेंट एब्सोल्यूट पॉवर्टी के बारे में काफी ध्यान दे रहे हैं. कंपेरेटिव रिलेटिव पॉवर्टी आर नॉट द क्वेश्चन ऑफ एनी इकोनॉमिक प्रॉब्लम, इट विल नॉट क्रिएट एनी इकोनॉमिक प्रॉब्लम इन द इकोनॉमी, बट एब्सोल्यूट पॉवर्टी इज द वन ऑफ द मेजर एंड वेरी वेरी डेंजरस प्रॉब्लम क्रिएटेड इन सोसाइटी और इकोनॉमी. सो हियर टू असर्टेन दिस मिनिमम पर कैपिटा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इन द इनिशियल ईयर ऑफ द प्लानिंग, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सी हियर ऑल, हियर हाईलाइटर इज गोइंग टू Indian Council of Medical Research. Repeat again, ICMR. ICMR stand for Indian Council of Medical Research. Repeat again, Indian Council of Medical Research is stands for ICMR. ICMR has decided that for rural areas,
पर पर्सन पर डे 2400 कैलोरीज एंड फॉर अर्बन एरियाज पर पर्सन पर डे 2100 कैलोरीज। सो 2000, 2100 एंड 2400 आर द मेजरमेंट कैलोरी रिक्वायर्ड हियर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, फॉर अर्बन रिक्वायरमेंट आर लेसर देन विलेज पर्सन, रूरल पर्सन। तो रूरल पर्सन हैव टू पर डे 24,000, सॉरी 2400 एंड फॉर अर्बन 2100 कैलोरीज आर रिक्वायर्ड। दिस इज द मेजरमेंट बाय इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च रिसर्च। सो इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ने यह बात बताई है कि अगर गांव में रहते, रूरल रूरल एरिया में है आप, तो गांव के अंदर 2400 2400 पर डे कैलोरीज रिक्वायर्ड है, और अगर आप सिटी एरिया में अर्बन एरिया में रहते हैं तो यू रिक्वायर्ड ऑफ 2100 कैलोरीज। दिस मेथड वॉज एक्सेप्टेड बाय द प्लानिंग कमीशन इन 1969। यर इज वेरी इंपॉर्टेंट, 1969 के अंदर जो प्लानिंग कमीशन, नाउ इट इज कन्वर्टेड इन नीति आयोग, 1969 के अंदर जो प्लानिंग कमीशन थे, वो प्लानिंग कमीशन के अंदर जो बात ICMR ने बताई कि इफ यू आर बिलोंग टू रूरल एरिया यू हैव टू 2400 कैलोरीज इन विलेज इन अर्बन रूरल एरिया, इफ यू आर बिलोंग टू इन अर्बन एरिया यू रिक्वायर 2100 कैलोरीज आर फॉर पर पर्सन। सो दिस मेथड वॉज एक्सेप्टेड बाय द प्लानिंग कमीशन इन 1969 एंड टेकिंग 1961 प्राइस एज अ बेस ईयर, रुपीज 20 पर कैप्टा पर मंथ वॉज डिसाइडेड एज अ मेजरिंग रोड्स ऑफ पुअर्टी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वॉट आर द मेजरिंग रोड फॉर द पुअर पर्सन इन रूरल एरिया एंड अर्बन एरिया एज पर कैलरी। सो 20 रुपीज इफ यू हैव फॉर कंजम्पशन ऑफ 2400 कैलरीज इन रूरल एरिया एंड 2100 कैलरीज फॉर अर्बन एरिया, इफ यू हैव 20 रुपीज पर कैप्टा पर मंथ, एक मंथ के अंदर एक पर्सन के पास अगर 20 रुपीज भी 1961 के बेस प्राइस के ऊपर, वो अगर गांव में रहता है तो 2400 कैलरीज के ऊपर खर्च कर सकता नहीं है, और 2100 कैलरीज अगर वो अर्बन एरिया यानी सिटी एरिया में रहता है, अगर वो इतना भी नहीं कर सकता तो दे आर नॉन एज अ पुअर। सो दीज आर द रोड पुअर्टी, रोड फॉर द पुअर्टी। ये 20 का जो डेटा है, वो 20 का डेटा 1961 के बेस ईयर के ध्यान में रख के लिया है कि 20 रुपीज के बेस ईयर के प्राइस के ऊपर अगर आप गांव में रहते हैं, 2400 कैलोरीज जितना भी आप कंजम्पशन नहीं कर पा रहे हो, यू आर नॉन एज ए पुअर। और अगर आप अर्बन एरिया में रहते हैं और 2100 कैलोरीज भी आप नहीं खर्च कर पा रहे हो, इतनी रिक्वायरमेंट है उतना भी खर्च नहीं कर पा रहे हो आप, तो यू आर एज ए नॉन एज ए पुअर पर्सन। विद द वर्किंग मेथड्स ऑफ डांडेकर एंड रथ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दिस टू इकोनॉमिस्ट आर देयर, इट इज नॉन एज ए द नेम ऑफ द इकोनॉमिस्ट इज डांडेकर एंड रथ, दिस आर द कमिटी मेंबर्स ऑफ इकोनॉमिस्ट। सो विद द वर्किंग ऑफ डांडेकर एंड रथ फॉर द रूरल एरियाज ऑन द बेसिस ऑफ 1961 सेम बेस ईयर आर हियर ऑल्सो फॉर द डांडेकर एंड रथ, फॉर सेम 2400 कैलरीज फॉर द रूरल एंड 2100 कैलरीज फॉर द अर्बन एरिया, दे डिसाइडेड द पर कैप्टा पर मंथ फॉर द रूरल एरिया 15 रुपीज एंड फॉर द अर्बन एरिया 22.50 पर कैप्टा पर मंथ। एक मंथ के अंदर अगर आपके पास गांव में अगर रहते हैं तो 15 रुपीज होने चाहिए, अगर अर्बन एरिया में रहते हैं तो 22.5 आपके जेब में होने चाहिए। वो बेस ईयर के प्राइस है, उस प्राइस के ऊपर अगर आप 2400 और 2100 कैलोरीज अगर आप अर्न नहीं कर पा रहे हो, कंजम्पशन नहीं कर पा रहे हो, तो यू आर नॉन एज ए पुअर पर्सन। सो 20 रुपीज आर कॉमनली फॉर द ICMR ने, जो इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ने जो बताई थी 20 रुपीज की प्राइस, वो डांडेकर और रथ कमिटी ने अपने सिटी और अर्बन एरिया को अलग अलग करके की। यानी अगर आप अर्बन एरिया में रहते हो, तो आपका थोड़ा लाइफ स्टाइल आपकी थोड़ी रूरल एरिया से हाई होगी, तो आपको इनिशियली ज्यादा खर्च करने के लिए आगे बढ़ेंगे हम, तो 22.5 रुपीज आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और अगर गांव में रहते हैं तो थोड़ा सा खर्च कम होता है, लाइफ स्टाइल थोड़ी सिटी एरिया से थोड़ी कम होती है, तो उसके लिए 15 रुपीज पर कैप्टा उन्होंने ध्यान में रखा है। और लेटर प्लानिंग कमीशन
appointed an expert committee under the chairmanship of DT Lakdawala. Very, very important. Here, three points is important. First is Indian Council of Medical Research, then Dandekar and Drath. Now, another committee is there, that is DT Lakdawala committee, which estimated poverty for the year 1993, taking 1773 base year price, and the rural area 49 and urban area 57. Very, very important. This aspect is the day by day when the develop is going on, when the income is going on higher rate. So rate is also fluctuated and it will be 100% changes. तो हम देखे तो urban area, rural area के अंदर बात हो रही है. डांडेकर रथ ने अपने अपने हिसाब से रूरल और अर्बन एरिया के बारे में 15 और 22 के प्राइस रखे, 1960-61 के प्राइस बेस ईयर को ध्यान में रख के, और डीटी लाकड़ावाला कमेटी के अंदर 1993 के अंदर 73-74 के बेस ईयर को ध्यान में रख के 49 रुपीस पर कैपिटा रूरल एरिया के लिए और अर्बन एरिया के लिए 57 पर कैपिटा मंथ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर एस्टिमेट किया. अगर उस के अंदर आप खर्च कर रहे हो 2100 कैलोरीज, 2400 कैलोरीज की बात हो रही है, तो गांव में ज्यादा हमें चाहिए, सिटी में कम चाहिए. तो ये जो कैलोरी की इवेल्यूशन है, अगर उससे आप ये जो डेटा इवेल्यूट करेंगे, अगर इतना भी आपके पास पैसा नहीं है जेब में पर मंथ पर कैपिटा, तो आप पॉवर्टी लाइन के नीचे हो. तो पॉवर्टी लाइन कैसे डिसाइड होती, वो हमने देखा कि एक एस्टिमेट दिया जाता है कि इतने कैलोरी के लिए इतने खर्च कर सकते हो, इतने से कम अगर आप कर रहे हो तो यू आर बिलोंग टू बिलो पॉवर्टी लाइन, दैट इज कॉल्ड एब्सोल्यूट पॉवर्टी. इन द मेथड ऑफ कैलकुलेटिंग पॉवर्टी लाइन, वन ऑफ द मेजर ड्रॉबैक इज दैट इट इज ओनली टेकन इनटू अकाउंट कैलोरीज कंजप्शन. यहाँ पे एक उनकी ड्रॉबैक है, उनकी एक लिमिटेशन है कि यहाँ पे जो खर्च के लिमिटेशन दिए है 20, 15, 22.5, 49, 57, ये सभी कैलरी को लेके किया है. बट पॉवर्टी इज एन इकोनॉमिक सिचुएशन एंड हंगर इज द फिजिकल सिचुएशन. हमें भूख लगती है वो एक फिजिकली कंडीशन है, मगर जो पॉवर्टी है वो इकोनॉमिक सिचुएशन है. सो दैट द पॉवर्टी लाइन बिकम स्टार्वेशन लाइन. जो ऐसे हम कंसीडर करते रहे कि कैलोरी को लेके ही पॉवर्टी, तो इट इज अ वन टाइप ऑफ नॉट पॉवर्टी, इट इज नोन एज स्टार्वेशन लाइन. सो इट विल मिसगाइड अस. नाउ टू मेक द कॉन्सेप्ट ऑफ पॉवर्टी लाइन मोर प्रोग्रेसिव, द मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ क्वालिटी लाइफ, दैट इज कॉल्ड PQLI and HDI, should be decided, and for that required facility of the quality life such a nutritive and balanced food, health, electricity, kitchen fuel, clothing, education, expenditure, these are also be considered. So here very, very important aspect decided with other factors only, not considered as a calorie. Here we can mention food, that is called nutritive food, balanced food, health, electricity, kitchen fuel, clothing, educational expenditure, housing, etc. should be considered included in this concept. In this context, to define the measuring rod of poverty, the committee under the chairmanship of Professor Suresh Tendulkar, very, very important. Now it will be come to very closer to our years. We are going with 2020-21, and here the Tendulkar summit committee are submitted its report in 2009. The committee decided a new method of the measuring poverty, in which apart from consumption expenditure from the minimum calories, expenditure on education and health also included. पहले सिर्फ कैलोरी के ऊपर कितना खर्च कर पा रहे थे, वही दांडेकर रथ कमिटी, इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल, ICMR कमिटी, डीटी लाकड़ावाला के हिसाब से अपने अपने कैलोरी को मेजरमेंट के रोड पे ध्यान में रखा. मगर जो कमिटी अच्छे से आ रही है, उन्होंने 2009 के अंदर तेंदुलकर कमेटी ने सिर्फ और सिर्फ फूड को लेकर ध्यान में न रखे, उन्होंने अपनी पॉवर्टी के अंदर एजुकेशन के ऊपर जो खर्च करे उनको भी इंक्लूड किया, हेल्थ को भी इंक्लूड किया, और पॉवर्टी लाइन के अंदर जो नेसेसिटी बेसिक के साथ साथ फूड, हेल्थ, इलेक्ट्रिसिटी, किचन फ्यूल, क्लोथिंग, एजुकेशनल एक्सपेंडिचर, उनको भी ऐड किया. इन विच अपार्ट फ्रॉम द कंजम्पशन एक्सपेंडिचर फॉर द मिनिमम अंडर कैलोरीज, एक्सपेंडिचर ऑफ एजुकेशन एंड हेल्थ आर ऑल्सो इंक्लूडेड. सो टेंडुलकर कमेटी ने 2009 के अंदर दो बात अलग से एजुकेशन और हेल्थ के बारे में भी ध्यान में ली. दिस इज न्यू मेथड इन द ईयर 2011-12. द पर कैपिटा मंथली कंजम्पशन एक्सपेंडिचर फॉर द रूरल इज 1816
and in urban area 1000 was decided. Very very important these two data for board exam MCQ. के सुरेश तेंदुलकर कमेटी ने 2011-12 के बेलसर के ध्यान में रख के जो रूरल एरिया के ऊपर कितने खर्च की बात हुई और अर्बन एरिया के अंदर कितने खर्च की बात हुई, तो 816 फॉर रूरल एरिया. रूरल एरिया के अंदर खर्च कम ही होते हैं मगर अर्बन एरिया की जो लाइफ स्टाइल है थोड़ी हाई होती है तो उसके ऊपर खर्च ज्यादा है. और 1000 आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर बोर्ड एग्जाम. सभी स्टूडेंट ध्यान में दे, ध्यान रखे, कमेंट बॉक्स के अंदर बहुत सारे हैं. आपको एक मार्क्स के बहुत सारे 5 मार्क्स के, 3 मार्क्स के, 2 मार्क्स के क्वेश्चन भी आपको मिलेंगे जिसका होमवर्क आपको करना पड़ेगा. आपकी नोटबुक के अंदर आप वो सभी आंसर टेक्स्ट बुक के जो ये आप पेज देख रहे हैं उसके अंदर से आपको मिल सकते हैं. तो वीडियो डाउनलोड कर देना और डाउनलोड करने के बाद अच्छी तरह से जो भी क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में मिले वो आप अच्छी तरह से अपनी नोटबुक में लिखना ताकि दूसरी बार हम कर सके. सो इन ऑर्डर टू this 1816 rural area and 1000 for the urban area, there is new methods in 2011-12 introduced by DAS, that is called Suresh Tendulkar. So this is very important for you all. In order to calculate absolute poverty in the international level, here we are calculation in terms of rupees. So our इंडियन पॉवर्टी कैन वेरी इजीली कैलकुलेटेड. हम अगर इंटरनेशनल लेवल की अगर बात करें कि इंटरनेशनल लेवल के ऊपर पॉवर्टी को कैसे इवेल्यूएट किया जाएगा, तो इन ऑर्डर टू कैलकुलेट अबाउट पॉवर्टी इन अकाउंट इंटरनेशनल लेवल, द कॉस्ट ऑफ द ऑल रिसोर्सेज काउंटेड इन द एवरेज एडल्ट आर कंसिडर्ड. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन वी आर गोइंग टू compare our poverty at international level, the cost of the resources consumed by an average adult are considered. At international level, poverty lines based on purchasing power parity, PPP, purchasing power parity, यानी आपकी जेब में कितने आप खर्च करने की आप क्षमता रखते हैं, that is called purchasing power parity. 10,000 है, 12,000 है, 15,000 है, 20,000 है. अगर 20,000 है तो 18,000 तक आप खर्च कर सकते हो, 19,000 तक आप खर्च कर सकते हो, दैट इज कॉल्ड परचेसिंग पावर पैरिटी. तो एट इंटरनेशनल लेवल ऑफ पॉवर्टी, पॉवर्टी लाइन बेस्ड ऑन द परचेसिंग पावर पैरिटी एज $1.25 पर डे फॉर द ईयर 2005, विच वॉज $1 फॉर द ईयर 1990. यानी 1919 के अंदर हम बात करें तो अगर आप $1 से भी कम कंजम्पशन कर सकते हो तो यू आर नोन एज ए पुअर पर्सन एज इंटरनेशनल कंसिडरेशन. और अगर वही हम 2005 की बात करें तो $1.25. और अगर हम बात करें, इट इज एडॉप्टेड एज ₹1.90 पर डे इन 2015. तो ये सभी अलग अलग डेटा अलग अलग ईयर से डिसाइड हो रहे हैं. 19 के अंदर हम बात करते थे तो $1. अगर हम वही बात 2005 के हिसाब से करें तो $1.25, और अगर 2015 के हिसाब से बात करें तो 1.90. सो हियर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दिस डेटा. आई रिपीट अगेन, पॉवर्टी लाइन ऑन बेस ऑफ परचेसिंग पावर पैरिटी डिसाइडेड एज $1.25 पर डे फॉर द ईयर 2005, विच वॉज $1 फॉर द ईयर 1990. फॉर द ईयर 2015 इट इज एडॉप्टेड एज ए $1.90 पर डे. पर डे अगर आपके पास इतने पैसे नहीं है तो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर आप पुअर हो. विद द हेल्प ऑफ इंटरनेशनल पॉवर्टी लाइन, एब्सोल्यूट पॉवर्टी फॉर द डिफरेंट नेशन कैन बी मेजर्ड यूजिंग द यूनिफॉर्म मेथड. हर एक कंट्री को यूनिफॉर्मली अगर मेजर करना है तो ये मेजरमेंट के ऊपर से हम अपने कंट्री को PQLI में, SDI में कहां पे है वो हम पा सकते हैं. नाउ मेजर्स ऑफ एब्सोल्यूट पॉवर्टी इन इंडिया. इन द 68th राउंड of NSSO, very very important, another abbreviation are there, National Sample Survey Organization, NSSO, in 2011-12 using the per joint family expenditure data,
Tendulkar Committee estimated that in India in the year 2004-05, the measurement of the absolute poverty was 37.2, which is reduced to 20.9 in the year 2011-12. Very, very important data for you for MCQ and one sentence. Tendulkar Committee ke 2004-05 ke report ke andar hum dekhe to absolute poor person India ke andar 37% the, 37.2%. It is very, very, very serious condition of Indian economy in 2004-05 because 37.2% have no any capacity to enjoy their minimum basic requirement with their earning rupee, which was reduced in 2011-12, that is 20.9. हम बात करें 21.9 की, वो 21.9 जो है वो रिड्यूस हुई है, मगर इट इज एंटायर 135 crores. 21% is evaluated by 135 crores total census of India. Yani agar 135 crores ke 21.9% agar hum nikalenge, it will goes in lakhs, in crores. So the data will be very large. To yahan pe comparison table yahan pe diya gaya hai 2015-16 ke economic survey ke andar se ye jo baat batai hai. 2004-05 के अंदर इंडिया के अंदर 37.2% पॉवर्टी थी और 2011-12 के अंदर 21.9 पॉवर्टी थी. अब कंपैरेटिवली अर्बन रूरल की बात करें तो इनिशियली रूरल एरिया में पॉवर्टी ज्यादा है 41.8, अर्बन एरिया में 25.7 है. सेम इन 2011-12 रूरल एरिया के अंदर 25.7 और अर्बन एरिया के अंदर 13.7 है. इट मीन्स के रूरल एरिया के अंदर 41 पे से 25 सेवन ईयर्स के अंदर रिमार्केबल चेंजेस हुए और यहाँ हम देख सकते हैं 25 पे से 13% है, यानी पॉवर्टी जो है वो रिड्यूस हो रही है इंडिया के अंदर. रूरल एंड अर्बन प्रोपोर्शन के अंदर भी हम काफी अच्छी तरह से काम कर रहे हैं, मगर इट विल वेरी वेरी सेम फुल स्टिल 21% पुअर पर्सन आर इन इंडिया. Now state wise magnitude here for the poverty line, very very important table for you. अगर आप 12th में हो, economics में हो, तो economics आपका साथ छोड़ने वाला नहीं है और data आपका साथ नहीं छोड़ने वाला. Below 10% वाले state कितने हैं? एक marks के अंदर आपको ये प्रश्न पूछा जाता है. गोवा, केरला, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, पंजाब, आंध्र प्रदेश, ये below 10% वाले. और 30-40% वाले जो स्टेट है उसमें मध्य प्रदेश, असम, ओडिशा, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, झारखंड और छत्तीसगढ़, यानी ये जो स्टेट्स है जिसके अंदर पुअर्टी के रेशियो काफी ज्यादा है. अगर हम गुजरात की बात करें, जम्मू कश्मीर के साथ हमारी हरियाणा के साथ, तमिलनाडु के साथ गुजरात की बात हो रही है, जो 10-20% पुअर पर्सन है. महाराष्ट्र, त्रिपुरा, नागालैंड और मेघालय के अंदर भी 10-20% है, यानी बिलो 10 वाले स्टेट्स आर डेवलप मोर इन इंडिया, दैट इज गोवा, केरला, हिमाचल प्रदेश. एंड वेरी वर्स्ट कंडीशन इन इंडियन इकोनॉमी, दैट इज 30-40%, यानी 100 में से 40 पुअर पर्सन पुअर स्टेट है वो मध्य प्रदेश, असम, उड़ीसा, बिहार, अरुणाचल प्रदेश एंड मिजोरम है. यहाँ के डेटा के हिसाब से अगर हम बात करें तो लास्ट के दो लाइन काफी काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए. यहाँ हम बात कर रहे हैं लास्ट के दो लाइन की जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है. अकॉर्डिंग टू एनुअल रिपोर्ट ऑफ 2013 यानी बिफोर सेवन ईयर 2020 अभी चल रहा है जब ये वीडियो बन रहा है, तो 2020 की बात हो रही है. 2020 के अंदर हम बात करें तो यहाँ पे among the various states of India, Goa has the lowest poverty with 5.09%. You keep in mind that very very important data, very very important state and lowest poverty. Lowest or highest maximum board के अंदर पूछा जाता है, तो lowest poverty को अगर हम देखें तो गोवा के अंदर 5.09 ही है और highest poverty अगर हम देखें तो छत्तीसगढ़ है जिसमें 39.93, यानी about 40% people are poor in छत्तीसगढ़. That is the very हाइएस्ट पुअर्टी इन इंडियन स्टेट्स. इंडिया के अंदर गोवा एक ऐसा स्टेट है जहां पे ज्यादा से ज्यादा, सॉरी कम से कम पुअर है, यानी पुअर्टी के डेटा है 5.09. कीप इन माइंड, लर्न बाय हार्ट, एलबीएच करना पड़ेगा डेटा. डेटा अगर है तो ही आप अपने आंसर को सही कर पाएंगे, क्योंकि ये 5.09 अप्रोक्सीमेटली आप नहीं लिख सकते. 5.09 ही, approximately 5 भी नहीं, और 39.93 डेटा काफी अच्छे है याद रखने के लिए. 39 और 93 इधर उधर हो गए हैं एक दूसरे से. तो ये जो पुअर्टी है वो छत्तीसगढ़ के अंदर है और हाईएस्ट
लोएस्ट पुअर्टी जो है वो गोवा के अंदर, दिस टू स्टेट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एमसीक्यू. नाउ सेकंड पार्ट ऑफ द नेचर ऑफ पुअर्टी दैट इज कॉल्ड रिलेटिवली पुअर्टी. इन कॉन्सेप्ट ऑफ एब्सोल्यूट पुअर्टी द मिनिमम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर रिक्वायर्ड फॉर द सैटिस्फाइंग द मिनिमम नीड्स इन द टेकन इनटू कंसीडरेशन. बट इन द कॉन्सेप्ट ऑफ द रिलेटिव पुअर्टी इनकम इनइक्वालिटी एक्जिस्टिंग इन द डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ द पीपल लिविंग इन द सोसाइटी इज कंसिडर्ड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्रुप्स आर कंसिडर. यहाँ की पुअर्टी एब्सोल्यूट पुअर्टी के तरह इकोनॉमी में प्रॉब्लमेटिकल नहीं है. ये एक कंपेरेटिवली एक अंदाजा कि इस ग्रुप के पास इतने पैसे हैं, इस ग्रुप के पास हमारे पैसे से ज्यादा इनकम है, तीसरे ग्रुप के पास अगर उनसे भी ज्यादा है. यहाँ पे एक टेबल आपको पूरी तरह से दिमाग में याद रखना है. ये टेबल अगर दिमाग में आ गया तो अच्छी तरह से रिलेटिवली पुअर्टी की डेफिनेशन आप प्रूव कर पाओगे. यहाँ पे ग्रुप वन के पास 30,000, ग्रुप टू के पास 30,000 टू 1 लाख इनकम है. ग्रुप वन सपोज हम मान ले कि अगर किसी की क्वालिफिकेशन बराबर नहीं है, मिनिमम क्वालिफाइड नहीं है, जैसे हम देखे तो मैनेजर के, प्यून के, क्लर्क के, अकाउंटेंट के, सेल्स एग्जीक्यूटिव के, मार्केटिंग मैनेजर के, हरेक के जो इनकम है वो एक नहीं है, हरेक की इनकम अलग अलग हो रही है. और हरेक की इनकम अगर अलग अलग हो रही है तो डेफिनेटली हरेक के इनकम के साथ साथ हरेक के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी अलग अलग होंगे. मगर मिनिमम अपने जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, मिनिमम उनके पास जो खाने पीने के लिए, उनकी प्रॉब्लम नहीं है उन लोगों को. वो अच्छी तरह से वो सभी उनकी जो क्वालिफिकेशन के हिसाब से वो खा पी लेते हैं. बेसिक रिक्वायरमेंट्स जो उसकी चाहिए, उनके जो कॉमोडिटी या सर्विस के ऊपर जो वो खर्च कर रहे हैं वो तो खर्च कर ही सकेंगे, इतना नहीं है. मगर वो कंपेरेटिवली एक दूसरे को कंपेयर करेंगे कि मेरे पास 1 लाख से 3 लाख जितनी इनकम है, मगर मेरे चौथे ग्रुप जो है, जो मैनेजर कैडर के, एग्जीक्यूटिव है, पढ़े लिखे है, ज्यादा अच्छी पढ़ाई की है, वो 3 लाख से 10 लाख कमा रहे हैं. यानी 1 लाख से 3 लाख वाले अपने आप को पुअर समझते हैं, और 10 लाख से ज्यादा जो है वो अगर दूसरे कंट्री के साथ कंपेयर करे, दूसरे स्टेट के साथ कंपेयर करे कि दूसरे स्टेट वाले तो हमसे इसी कैटर में ज्यादा कमा रहे हैं, तो वो भी रिलेटिवली पुअर है. सो इट इज नॉट मैटर ऑफ considering to minimum expenditure among the some of the food or some of the basic requirement, but it is a matter of comparison between two groups, three groups, and it will not create problem in economy. ये जो ग्रुप है कमा रहे हैं अच्छी तरह से, मगर वो एक दूसरे को कंपेयर करके एक दूसरे से पुअर दिखाई दे रहे हैं. तो इट इज अ वन टाइप ऑफ रिलेटिवली पुअर्टी. टू मेजर द रिलेटिव पुअर्टी और इनकम इनइक्वालिटी जनरली formation of the income group, Lorenz curve and Gini coefficients are useful. Here very very important for 1 marks. There are two names for you. Lorenz curves and Gini coefficient are useful. ऐसी group बनाने के लिए ये जो economist है उनके जो data है, उनके जो formation है, उनको ज़्यादातर हम use करते हैं. तो यहाँ हमने poverty के types जो है वो complete किए. अब इकोनॉमी के इंडिकेटर है, वो इकोनॉमी के इंडिकेटर काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनकी भी हम डिस्कशन करेंगे. नाउ वी आर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, नाउ वी आर डिस्कसिंग दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी वेरी न्यूमेरिकेटिवली. एंड इफ यू हैव जस्टिफाई दिस ऑल, यू हैव टू रिमेंबर द सम ऑफ द डेटा. अगर आपको ये क्वेश्चन के अंदर मार्क्स चाहिए तो आपको डेटा के साथ थोड़ा खेलना पड़ेगा, डेटा आपके दिमाग में रखने पड़ेंगे, तब जाके आपके आंसर को जस्टिफिकेशन मिल सकता है. इंडिकेटर्स ऑफ पुअर्टी, पुअर्टी के इंडिकेटर्स कौन कौन से, यानी किस बेस पे हम बोल सकते हैं कि ये नेशन, ये कंट्री के अंदर पुअर्टी है. तो इंडिकेटर्स, द लेवल ऑफ द पुअर्टी एंड देयर कंपोनेंट्स आर कॉल्ड इज इंडिकेटर्स. जो पुअर्टी के कंपोनेंट्स है, बहुत सारे कंपोनेंट्स है. सेक्शन ई के अंदर 5 मार्क्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट के लिए. The level of the poverty and their components are called indicators. In our country, various factors showing the poverty are known as indicators and as its indicators. Indicators are useful to know poverty and level of poverty. With this, we can know the nature and the measurement of poverty. The indicators of the poverty are as follow. यहाँ पे बहुत सारे आपको देखने को मिल रहे हैं. टाइटल है 5.3.1 पर कैपिटा हाउसहोल्ड कंजम्पशन ऑफ एक्सपेंडिचर, उसके बाद लेवल ऑफ मेल न्यूट्रिशन, उसके बाद
थर्ड पॉइंट है लाइफ एक्सपेक्टेंसी एंड इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, देन आफ्टर मेडिकल फैसिलिटीज, ड्रिंकिंग वाटर, प्रोविजन ऑफ टॉयलेट्स, हाउसिंग, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन, एजुकेशन, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, इनकम, हाई रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, इट्स ऑल आर देर आर 11 पॉइंट हाई रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, देर आर 11 पॉइंट फॉर सेक्शन ई इंडिकेटर्स ऑफ पुअर्टी. So let's we are starting with their first point, that is per capita household consumption expenditure per capita. एक person किस एक month के अंदर अपने जो commodities है उसके ऊपर कितना खर्च कर सकता है वो जानने के लिए per capita household consumption के data हमारे पास होने चाहिए. यहाँ पे table के अंदर आप देख रहे हो UK, US, Japan जो developed country है जिन्होंने development हासिल कर लिया है, और पाकिस्तान, चाइना, इंडिया जो still the way and the path of the developing जिन्होंने अभी भी डेवलपमेंट नहीं हासिल किया, उन दोनों कंट्री की यहाँ पे कंपेरेटिवली स्टडी है. तो फिक्स प्राइस ऑफ 2005 की फिक्स प्राइस के यूएस डॉलर के 2014 के जो डेटा है 31,469, यूएस यूनाइटेड किंगडम यूके 25,828, जापान 22,149, ये जो डेटा है वो डेवलप कंट्री के है जो पर कैपिटा कंजम्पशन अपने हाउस होल्ड कॉमोडिटी के ऊपर अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट जो है अपने गुड्स और सर्विसेज है, मशीनरी, कंप्यूटर, वॉशिंग मशीन, कार्स, ऐसे जो लग्जरियस कॉमोडिटी है उसके ऊपर जो खर्च कर रहे हैं वो इनिशियली डेवलपिंग कंट्री से ज्यादा ही होंगे, क्योंकि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अगर ऐसे कंट्री का हाई है तो उनके पर कैपिटा कंजम्पशन भी ऐसे इंस्ट्रूमेंट के ऊपर, ऐसे हाउस होल्ड कॉमोडिटीज के ऊपर ज्यादा होने वाले हैं. इन टर्म्स ऑफ अदर डेवलपिंग कंट्री वी कैन सी पाकिस्तान 603, चाइना 1420 एंड वेरी पुअर कंडीशन अमंग द अदर डेवलपिंग कंट्री इंडिया वॉज 725 अमेरिकन डॉलर इन 2014 द पर कैपिटा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. तो यहां से हम कंपेयर करें कि यूएस, यूके और जापान के मुकाबले इंडिया का जो एक्सपेंडिचर हाउस होल्ड कंजम्पशन के पर कैपिटा वो काफी लो है, तो वन ऑफ द डेटा इंडिकेट दैट इंडिया इज गोइंग टू पुअर टी लाइन. नेक्स्ट इज लेवल ऑफ मेल न्यूट्रिशंस इज सच अ सिचुएशन इन विच फूड टेकन बाय इंडिविजुअल लैक्स कैलोरी लाइक प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन एंड मिनरल्स. उनको जो बैलेंस फूड, हाइजीनिक फूड जिसे हम कहते हैं, जो कैलरी के अंदर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, ऐसे मिनरल्स अगर मिलने चाहिए, वो फूड हमारे फूड के अंदर नहीं, वो विटामिन हमारे फूड के अंदर नहीं है, वो कंपोनेंट्स हमारे फूड के अंदर नहीं है, तो वी आर नॉट कंसिडर एज ए वी आर ऑन एपीएल अबव पॉवर्टी लाइन. सो इन स्पाइट ऑफ एन इंक्रीज इन द एग्रीकल्चर प्रोडक्शन पीपल विथ लो इनकम आर अनेबल टू गेट न्यूट्रिशन फूड बिकॉज ऑफ लो पर कैपिटा इनकम एंड अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम. इनकम काफी पुअर की कम है, जो रिच पर्सन की ज्यादा है, मिडिल क्लास के पास भी कम है, तो ये कंडीशन है. उसके साथ साथ पर कैपिटा इनकम लो है, तो ऐसी कंडीशन से अगर इंडिया गुजर रहा है तो इनिशियली उसके पास एग्रीकल्चर प्रोडक्शन ज्यादा है, फिर भी जो न्यूट्रिशन फूड होना चाहिए वो उसके पास कम है. इंडियाज इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द पीपल विद मेल न्यूट्रिशन इज एज फॉलो. यहाँ 1990 से लेके 2014 तक के टोटल मेल न्यूट्रिशन पीपल्स के परसेंटेज दिखाई दे रहे हैं. मेजरमेंट ऑफ मेल न्यूट्रिशन पीपल 23.7, 17.5, 20.5, 15.6, 15.2. 2015-16 के सर्वे के हिसाब से अगर हम देखें तो 1919 और 92 इंडिया हैड टोटल 23.7 ऑफ द मेल न्यूट्रिशन पीपल. लाइकवाइज इन 2005-07, 11-12 इंडिया हैड 17.5%, 20.5%, 15.6% ऑफ द मेल न्यूट्रिशन पॉपुलेशन respectively. According to the FOA 2015 reports, the situation of the food security in India ranks second, very very poor condition. As per FOA 2015 report, the situation of the food security in India is ranked second in the world in the measurement of the malnutrition, which indicates poverty in India. Now third
is life expectancy and infant mortality rate. This concept are considered in second chapter in HDI and PQRI, but here some of the highlights and the data are there for the developed country like Norway, USA, Sri Lanka, China and India. But very very important for you for section B, हर एक स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान दे, ये जो आप देख रहे हैं ये अपना लाइफ एक्सपेक्टेंसी की जो डेफिनेशन और इन्फेंट मॉर्टेलिटी की डेफिनेशन एक मार्क्स के अंदर पूछी जा सकती है. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यू आस्क इन बोर्ड एग्जाम आल्सो व्हाट इज लाइफ एक्सपेक्टेंसी एंड व्हाट इज इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट. सो लाइफ एक्सपेक्टेंसी मीन्स डेट हाउ लॉन्ग न्यू बेबी बॉर्न इज एक्सपेक्टेड टू लाइव ऑन एन एवरेज, यानी जो बेबी बर्थ करेंगे बर्थ करने के बाद जो एक्सपेक्ट करेंगे कि कितने साल वो जिंदा रहेंगे उनको बोलते हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी. लाइफ एक्सपेक्टेंसी मींस दैट हाउ लॉन्ग न्यू बॉर्न बेबी इज एक्सपेक्टेड टू लिव ऑन एवरेज. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन. लाइफ एक्सपेक्टेंसी मींस दैट हाउ लॉन्ग न्यू बेबी बॉर्न इज एक्सपेक्टेड टू लाइव ऑन एन एवरेज. द एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी ऑफ द पीपल इन कंट्री इज बेस्ड ऑन द न्यूट्रिशियस फूड, क्लीनलीनेस, प्योर ड्रिंकिंग वाटर एंड हेल्थ सर्विस. ये सभी बातों पे, हमारी हेल्थ, हमारा कैसा फूड है, हम कितना प्योर ड्रिंकिंग वाटर करते हैं, उसके ऊपर हमारा लाइफ की एक्सपेक्टेंसी एज ध्यान में रखी जाती है. सेकंड, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट. इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट मींस नंबर ऑफ डेथ टेकिंग प्लेस पर 1000 चिल्ड्रन बॉर्न बिफोर रीचिंग द एज ऑफ वन ईयर. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दिस इज इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट मींस नंबर ऑफ डेथ टेकिंग प्लेस पर 1000. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट whether there is a birth rate or death rate or infant mortality rate are always evaluated in per 1000, not per 100. The rate here we can see, so 81, 79, that is on base of 1000, not as base of percentage of infant mortality rate is on 100. So as per 1000, total infant mortality rate means number of death taking place per 1000 children born बिफोर रीचिंग द एज ऑफ वन ईयर, यानी एक साल पहले ही अगर कोई चिल्ड्रन बॉर्न होने के बाद गुजर जाते हैं और वो भी पर 1000 के मेजरमेंट से, उसे हम इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट बोल सकते हैं. इन्फेंट मॉर्टेलिटी की डेफिनेशन है कि नंबर ऑफ डेथ टेकिंग प्लेस पर 1000 चिल्ड्रन बॉर्न बिफोर रीचिंग द एज ऑफ वन ईयर, यानी अपनी फर्स्ट बर्थडे सेलिब्रेट करें उससे पहले ही जो बर्थ हुए हैं वो अगर गुजर जाते हैं इन टर्म्स ऑफ 1000, उसे हम इन्फंट मॉर्टिलिटी रेट बोल सकते हैं. द रेट ऑफ इन्फंट मॉर्टिलिटी रेट डिपेंड ऑन द अवेलेबिलिटी ऑफ द हेल्थ सर्विस, मदर्स एजुकेशन, वैक्सीनेशंस अमंग द चिल्ड्रन एंड द न्यूट्रिशन फूड. इन्फंट मॉर्टिलिटी इज ऑल्सो एन इंपॉर्टेंट इंडिकेटर ऑफ पुअर्टी. हियर वी कैन फाइंड आउट द डेटा ऑफ दिस ऑफ नॉर्वे, यूएसए, श्रीलंका एंड चाइना and life expectancy age at the year of 2000 data of HRD survey of 2015-16, that is Norway 81.6 age, yani baby born ke baad agar Norway mein hum born hote hai to average life expectancy hamari 81 year ki hai, 81.6 year ki hai. USA mein agar hum born hue to 79 years, Sri Lanka mein hue to 74 years aur China mein hue to 75 years. Ye life एक्सपेक्टेंसी एवरेज में, इट डजेंट मीन के दोज वर बॉर्न इन नॉर्वे कैन इजीली एज अप टू 81. एक क्या दो साल में भी भरने वाले हैं. यहाँ पे हम देख सकते हैं इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट एज पर 1000 कंपेरिजन टू आर बेबी बॉर्न आर नॉट कंप्लीटेड देयर वन ईयर. सो नॉर्वे पर 1000 इन्फेंट मॉर्टेलिटी इज 2, यूएसए पर 1006, श्रीलंका पर 1009, चाइना पर 1010, बट इन इंडिया पर 1039. इट इज वेरी पुअर कंडीशन एंड ऑल्सो इन 2014 कंपेरिजन ऑफ लाइफ एक्सपेक्टेंसी इंडिया एवरेज एज इज 68 ईयर्स, यानी अगर हम इंडिया में पैदा हुए हैं तो हमारी 68 ईयर्स की एवरेज एज है. उसका मतलब ये नहीं कि 68 ईयर्स तक हरेक अपने एज को पास कर सकेंगे. हमारा जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट आप देख सकते हो यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट है, 39, यानी 2000 के अंदर पर 1000 39 बेबी बॉर्न आर डाइड अवे बिफोर कंप्लीशन ऑफ वन ईयर. एक ईयर से पहले पर 1000 39. अगर 2014 के अंदर 121 करोड़ से ज्यादा अगर हमारी आबादी है तो 1000 से अगर हम कैलकुलेट करें तो 39 into 135 करोड़ डिवाइडेड बाई 1000, डेट इट विल बिकम ए 1 करोड़ ऑफ, उनके जो डेटा है वो करोड़ के ऊपर जा सकते हैं. तो
डेवलप कंट्री नॉर्वे यूएसए की बात करें तो वो 1000 पे दो ही वन ईयर कंप्लीट करने से पहले गुजर जाते हैं, मगर इंडिया के अंदर 39 बेबी बॉर्न अपने फर्स्ट ईयर के पहले गुजर जाते हैं। तो ये जो इंडिकेटर है इंडिया के लिए काफी बुरा है। अकॉर्डिंग टू द अबव इंफॉर्मेशन, इन द नॉर्वे लाइफ एक्सपेक्टेंसी 81 ईयर्स एंड अमेरिका 79 ईयर्स, वाइल श्रीलंका 74, चाइना 75.8 एंड इंडिया 68 ईयर्स। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दिस ईयर फॉर एमसीक्यू आर वन सेंटेंस यू हैव बीन आस्किंग वन एंड वन मार्क्स इन सेक्शन ए और बी, एक और ए और बी सेक्शन के अंदर आपको एक मार्क्स के लिए इंडिया की एक्सपेक्टेंसी एज पूछ सकते हैं। तो आपको 68 का जो डेटा है वो ध्यान में रखना है, अप्रोक्सीमेटली नहीं चलेगा क्योंकि उसके अंदर एक ही आंसर होता है। नाउ फोर्थ पॉइंट ऑफ इंडियन पॉवर्टी इंडिकेटर्स इज मेडिकल फैसिलिटी इन हेल्थ सेक्टर, डॉक्टर्स नर्स कंपाउंडर एक्सेट्रा आर इंक्लूडेड एंड देयर स्कैर्सिटी एडवर्सली अफेक्ट हेल्थ सर्विस। अगर जितने पेशेंट हैं उनके सामने डॉक्टर नर्स और कंपाउंडर के जो नंबर से अगर कम हो रहे हैं तो 100% वो एक पुअर्टी के इंडिकेटर्स बन जाते हैं। मेडिकल फैसिलिटी अगर हम देखें तो डेवलप कंट्री के मुकाबले अंडर डेवलपर और डेवलपिंग कंट्री की जो हम बात करें तो इन डेवलपिंग कंट्री एवरी 6000 पॉपुलेशन वन डॉक्टर इज अवेलेबल, वेरी वेरी पुअर कंडीशन। 6000 पॉपुलेशन के ऊपर एक डॉक्टर अवेलेबल है, वेयर अमंग द डेवलप्ड कंट्री एवरी 35 पीपल हैव वन डॉक्टर। दिस आर द कंपैरिजन ऑफ डेवलप्ड कंट्री एंड डेवलपिंग कंट्री। हम दोनों की कंपैरिजन देखें तो 6000 के ऊपर एक डॉक्टर इंडिया के अंदर अवेलेबल है, मगर डेवलप्ड कंट्री के अंदर 350 के ऊपर एक डॉक्टर अवेलेबल है। दिस आर द इंडिकेटर दैट इजिली वी कैन फाइंड आउट द डेटा ऑफ 6350। तो इन डेवलपिंग कंट्रीज एवरी ईयर 1.7 करोड़ पीपल डाई फ्रॉम द डायरिया, मलेरिया एंड टीबी। द वर्ल्ड रिपोर्ट, द होल वर्ल्ड 2.3 करोड़ पीपल आर सफरिंग फ्रॉम एड्स। पूरे वर्ल्ड के अंदर 2.3 करोड़ पीपल जो है वो एड्स से सफरिंग है, और उनमें से 90% इंडिया के अंदर है जो एड्स के मरीज है, एड्स के पेशेंट है। 2.3 करोड़ पूरे दुनिया के अंदर उनके 90% आर इन डेवलपिंग कंट्री, नॉट इन इंडिया, सॉरी, डेवलपिंग कंट्री के अंदर 90% केसेस हमारे एड्स से ट्रीटमेंट लेने वाले है। तो ये एक इंडिकेटर बन गया है कि जितने भी डेवलप कंट्री और अंडर डेवलप कंट्री और डेवलप्ड कंट्री के हम डेटा कंपेयर कर रहे हैं उसमें इंडिया की कंडीशन काफी बुरी जा रही है। तो ये एक इंडिकेटर बन गया है। नेक्स्ट इंडिकेटर इज ड्रिंकिंग वाटर। हेल्थ ऑफ पॉपुलेशन इज वेरी मच कनेक्टेड टू पोर्टेबल ड्रिंकिंग वाटर। अगर ड्रिंकिंग वाटर क्लीन है तो भी एक सेंसस 2011 के अंदर जो रिपोर्ट दिया गया है इन इंडिया 63.3 फैमिलीज गेट प्योर ड्रिंकिंग वाटर थ्रू ट्रीटेड सोर्स, जो अच्छे और पोर्टेबल ड्रिंकिंग है, जो प्योर वाटर है वो 63% ट्रीटेड सोर्स के अंदर से मिल रहे हैं। 8.67% फैमिलीज गेट अनट्रीटेड टैप वाटर। टैप वाटर यानी उनके घर के अंदर नल का कनेक्शन है, और ऐसे 8.67 फैमिली ऐसे है जो अनट्रीटेड यानी शुद्ध किया हुआ पानी उनको नहीं मिल रहा है, ऐसे 8.67 टैप वाटर वाले फैमिली है। 26% पीपल गेट वाटर फ्रॉम अदर सोर्सेज, यानी उनके घर पे नल नहीं है, लाइक वेल, हैंडपम्प, ट्यूबवेल, स्प्रिंग रिवर, कैनल पॉन्ड, यानी ऐसे जो अदर सोर्सेज है वहां से वो पानी ले रहे हैं। इन द एब्सेंस ऑफ प्योर ड्रिंकिंग वाटर, पॉल्यूटेड वाटर इंक्रीज द डिजीज इन terms of water disease, and waterborne disease are one of the major case found in poor family. So drinking water is also one of the main indicators of developing country. Now next is provision of toilets. According to the census report 2011 in India, 70% of the total population lives in village. 2011 के सेंसस के जो जनगणना हुई 2011 में उनके रिपोर्ट ऐसा दिखाई दे बता रहे हमें कि 70% हमारे गांव में रहने वाले हैं। दे आर मोर प्रोन टू वाटर बॉर्न एंड कंटीजियस डिसीज। द टू सेव देम फ्रॉम डिसीज क्लीनलीनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड फॉर दैट टॉयलेट फैसिलिटी आर मस्ट।
Here the data we can see from toilet facility within house and toilet facility without house, it is 66.34% respectively. Yani 66% aise family hai India ke andar jinke ghar mein toilet hai aur 34% aise hai jinke ghar mein toilet nahi hai. These are the important indicators of Indian economy. So lack of cleanliness, pollution and physical weakness keep a production and productivity at low level, which is one of the factors of rising poverty. Seventh indicators of Indian economy, that is called housing. One of the indicator of poverty is also housing facility is also in nature. Developing country has lack housing facility. Jo developing country uske andar hum ghar ki baat kare to kacche makan mein rehte hain, slums area mein rehte hain, hutment area mein rehte hain, jinke paas pure family ko guzara karne ke liye bhi makan nahi hai. रेसिडेंशियल एरिया में भी बहुत सारे स्लम्स एरिया हम देख रहे हैं. पीपल लिव इन डर्टी एंड हटमेंट स्लम्स एरिया. दिस इज कॉल्ड मेजरमेंट ऑफ द एग्जिस्टेंस पॉवर्टी. हाउसिंग इज द प्राइमरी नीड टू हाउ ह्यूमन बीइंग. टाइप्स ऑफ हाउसिंग फैसिलिटीज डिसाइडेड द लेवल ऑफ पॉवर्टी. घर के अंदर भी दो बेडरूम हॉल किचन है, एक बेडरूम हॉल किचन है. कंस्ट्रक्शन फैसिलिटी कैसी है, कच्चे है, फ्लोरिंग कैसी है, उनकी छत पे कैसी है. दिस ऑल आर द कंसिडरिंग पॉइंट ऑफ इंडियन इकोनॉमी. सो कंस्ट्रक्शन ऑफ द हाउस, वरंडा, मेंबर्स इन द हाउस, टैप इन द हाउस, ड्रेन सिस्टम इन द हाउस, इलेक्ट्रिसिटी इन द हाउस, दिस ऑल आर द फैसिलिटी प्रोवाइडेड. दिस ऑल आर द कंसिडरिंग पॉइंट ऑफ इंडिकेटर्स ऑफ पॉवर्टी. यहाँ पे एक डेटा है हमारे पास. इन इंडिया 60 करोड़ पीपल्स हैव डाउलिंग विच आर पॉवर्टी. 60% जो है 60 करोड़ पीपल हैव डाउलिंग विच आर डेंजरस फॉर देयर हेल्थ. जो स्लम्स एरिया में रहते हैं, जिसके पास अच्छे मकान नहीं है, ऐसे 60 करोड़ इंडियन इकोनॉमी के अंदर है. दे आर रिस्की इन इंडियन इकोनॉमी. दे आर लिव देयर रिस्की लाइफ. मोस्ट ऑफ द हाउसेस इन इंडिया कंपेयर ऑफ द वन रूम फैसिलिटी विच इज वन ऑफ द मेजर मेजरिंग रोड्स ऑफ पॉवर्टी. 8 पॉइंट ऑफ इंडियन इकोनॉमी, इंडिकेटर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी, दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन. वन ऑफ द मेजर फैक्टर्स इन द डेवलपमेंट ऑफ एनी कंट्रीज इज इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी. बिजली की सुविधा कोई भी इकोनॉमी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है. पूरा इंडस्ट्रीज इकोनॉमी का डेवलपमेंट इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर है. टू इंक्रीज द प्रोडक्शन ऑफ द कंट्री एंड क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ पीपल, इलेक्ट्रिसिटी इज द इंपरेटिव. इंडिया इज द मेन प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. इंडिया जो है वो प्रोड्यूस करता है, प्रोडक्शन करता है, पूरे अलग अलग कंट्री के कंपैरिजन में ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन भी यहाँ हो रहा है और इलेक्ट्रिसिटी का कंज्यूम भी इंडिया के अंदर ज्यादा हो रहा है. देन ऑल्सो बिकॉज ऑफ हाई पॉपुलेशन एंड लो पर कैपिटा इनकम्स, पर पर्सन इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन इज वेरी लेस. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. बहुत सारे गाँव ऐसे है जहाँ बिजली की अभी तक सुविधाएं नहीं हो रही है. बहुत सारे घर विदाउट इलेक्ट्रिसिटी वाले भी है. सो दिस आर द इंडिकेटर्स मेनली फाउंड इन विलेज एरिया और सम स्लम्स एरिया. नाउ एजुकेशन फैसिलिटी, 9 पॉइंट ऑफ द इंडियन इंडिकेटर्स इज एजुकेशन. अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड बैंक, पीपल इन द एज ग्रुप ऑफ 15 इयर्स एंड अबव हु कैन रीड एंड राइट आर लिटरेट एंड रेस्ट आर इलिटरेट, दे आर मोस्टली पुअर पर्सन. यहाँ पे सभी स्टूडेंट ध्यान में ले, एक हमारी लिटरेट और इलिटरेट की डेफिनेशन यहाँ पे पूछी गई है. तो बैंक के वर्ल्ड बैंक के रिपोर्ट के हिसाब से पीपल इन एज ऑफ ग्रुप ऑफ 15 इयर्स एंड अबव, यानी 15 साल से जो ज्यादा लोग हैं, अगर वो कोई भी एक लैंग्वेज रीड और राइट यानी लिख या पढ़ सकते हैं तो वो लिटरेट कहलाते हैं. एंड रेस्ट ऑफ द इलिटरेट इट इज मोस्टली पुअर पर्सन. लैक ऑफ द एजुकेशन एंड ट्रेनिंग गिव्स राइज द इनकेबिलिटी एंड द लेस प्रोडक्टिविटी इन लेबर्स इन द कंट्री. एज ए रिजल्ट laborers gets limited box opportunity and choice, hence less wages and low income increase poverty. In 2011 Brazil had 91% literacy rate. very important data for MCQ and one sentence. In 2011 Brazil had 91% literacy, yani 9% hi aise hai jo jinko padhna likhna nahi aata tha. 2011 mein Brazil ke andar 91% have can read one or write and read one language. Where in India it was 74.04. Very very important data for India. In 2011 census India have 74.04 literacy rate. That means 27 are still illiterate. They have no idea about reading or writing.
In Nepal, that was 60% and 55% in Pakistan, which shows that in developing countries, the literacy rate is comparatively very less in compared with some of the developed countries. एजुकेशन अगर आपके पास ज्यादा है, आप पढ़े लिखे हो तो अच्छा कमा सकते हो, अच्छा पढ़ लिख के अच्छे अपने परिवार को गुजारा करवा सकते हो, तो अपनी इनकम अगर ज्यादा है तो आप पुअर्टी के अंदर नहीं हो। और अगर आपके पास एजुकेशन नहीं है, मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं है, आप अनपढ़ हो, तो आपको ऐसा ही वर्क मिलेगा और आप इतनी ही इनकम आप पा सकोगे। तो पर कैपिटा इनकम दोज वो लिटरेट पर्सन आर वेरी हायर इन कंपेयर विद इलिटरेट पर्सन। सो दीज आर द वन ऑफ द मेन इंडिकेटर्स ऑफ पुअर्टी ऑफ इन एजुकेशन ऑफ इंडिया। अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड प्रॉपर्टी। आफ्टर 1991 इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, इकोनॉमिक ग्रोथ एंड पर कैपिटा इनकम हैव इंक्रीज्ड शार्पली इन इंडिया, बट ड्यू टू अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम लार्ज रिडक्शन इन द पुअर्टी इज नॉट नोटिस्ड, व्हिच इंक्रीज इन इनकम इनइक्वालिटी। ऑन वन हैंड वी सी रिच क्लास ऑफ पीपल विथ हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग एंड एंजॉइंग गुड फैसिलिटी, and the other hand we find low income people living in slums area and deprived of basic necessity like food, education and health. The table below show the actual income of the top one rich class in USA, UK and India. जो एक परसेंटेज है जो ज्यादा अमीर है ये USA, UK, India के अंदर, वो नेशनल इनकम के कितने परसेंटेज शेयर करते हैं, वहां से हमें पता चल सकता है कि इंडिया के अंदर और USA, UK के अंदर जो गैप है, जो इनकम की है, वो इनकम की जो लाइफ है, सॉरी इनकम के जो पैसे है, जो 1% रिच के पास कितने हैं पूरे नेशनल इनकम के, वो हम यहाँ जान सकते हैं। शेयर ऑफ द एक्चुअल नेशनल इनकम टू टैप 1% रिच क्लास, यूके के अंदर 1% जो टॉप क्लास वाले हैं वो 15% 1998 के अंदर अपने नेशनल इनकम की कवर कर रहे हैं, और 2012 के अंदर वो 18% पूरी 1% जो रिच पर्सन है पूरे अमेरिका के अंदर, यूएस के अंदर, वो पूरे नेशनल इनकम के 18% शेयर रिकवर कर रहे हैं। इंडिया की हम बात करें तो 1998 के अंदर जो 1% रिच पर्सन थे वो 9 नेशनल इनकम के शेयर कवर कर रहे हैं, और 2012 के अंदर 12.6 जो है पूरे 1% 12.6 नेशनल इनकम के शेयर कवर कर रहे हैं। तो ये जो गैप हम देख रहे हैं 18% 12% 9% पूरे नेशनल इनकम जो 1% के पास अपने हाथ में है, यानी बाकी के जो 99% है उनमें से मिडिल क्लास भी है और लोअर क्लास पर्सन भी है, जो बाकी बचे 80% या 90% इनकम अपने हाथ में है, यानी ये जो फासला है एक दूसरे के बीच का वो इंडिकेट बन सकता है अपने इंडियन इकोनॉमी के लिए। एंड लास्ट पॉइंट ऑफ दिस इकोनॉमिक इंडिकेटर्स उसमें है हाई रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। अनएम्प्लॉयमेंट दोस आर रेडी टू वर्क, दोस आर विलिंग टू वर्क, दोस आर कैपेसिटी टू वर्क, दोस आर रेडी टू प्रीवियस रेट ऑफ एनी टाइप ऑफ वर्क एंड दे इन सर्च ऑफ जॉब, जो काम ढूंढ रहे हैं, फिजिकली फिट है, मेंटली फिट है, उसके पास क्वालिफिकेशन है, मगर उनको काम ढूंढने के बावजूद भी नहीं मिल रहा है, दैट इज कॉल्ड अनएम्प्लॉयड, दैट वी डिस्कस वेरी डीपली इन नेक्स्ट चैप्टर ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। हियर व्हेन द पीपल विद वर्किंग कैपेसिटी एंड विलिंगनेस टू वर्क एट एग्जिस्टेंस वेजेस डू नॉट फाइंड वर्क, दे आर सेड टू बी अनएम्प्लॉयमेंट। लो इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड जॉबलेस वर्क ग्रोथ आफ्टर 1991 रिजल्टेड इन द लेस डेवलपमेंट ऑफ employment opportunities in the comparison to increase in supply of the labor in the main reason of increase in unemployment. In situation of the unemployment due to lack of income, the person cannot fulfill the basic needs of his family. As a result, level of poverty remains high. In India, till 2011, the rate of the unemployment remained around 9%. According to the Labor Commissioner in India, in year 2013-14, the rate of unemployment among the people of 15 years and above is 4.9%. यानी 15 साल से जो भी ज्यादा एज के है वो 2013-14 के बीच 4.9% अनएम्प्लॉयड थे। इन रूरल एरिया द रेट वॉज 4.7 एंड अर्बन एरिया 5.57. सो दिस डेटा इज गिव अस द रियल पिक्चर अबाउट द हाई रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। इट इज वन ऑफ द हाईली इंडिकेटर्स ऑफ पुअर्टी इन इंडिया। So this point is complete here. Now another point is our reason. What are the reason of poverty? That is discussed. So in next topic, causes of the poverty will be launched, uploaded in next
video. So I thankful to all those who are subscribed this channel and watching till the end. Causes of the poverty, that is historical reason. Then after causes of rural poverty, nature causes, demographic, economic factors are also reason for the economics poverty. Then rapid increase, high rate of unemployment, social reason are also there. There are 4 points, and other reasons are also there. And what are the measures should be taken by the government to reduce poverty? That will be also you can find out in the next video. So keep watching this ICT Co4U channel, and some of the schemes are also there, and some of the question answer also there. So I am thankful to all those who are watching till the end video. On to the yahan par aapna bar aapka shukriya ada hum karte hain aapne end tak ye video dekha. Aur if you have any question, आपका कोई भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाके लिख सकते हैं. कमेंट बॉक्स के अंदर आप बहुत सारे क्वेश्चन आप देख सकोगे. उसके अंदर से आपके नोटबुक के अंदर आपको लिखना है, और कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर लिख के जान सकते हो. चैप्टर 6 भी उसके बाद आपको इसी चैनल से आपको मिलते रहेंगे. तो दोस्त वर स्टिल नॉट सब्सक्राइब दिस चैनल, प्लीज सब्सक्राइब ICT Co4U चैनल फ्रॉम यूट्यूब. सब्सक्राइब दिस चैनल. My YouTube channel is like this in picture you can see, and also press some bell button and also icon. Install my app from ICT Co4U, that you can find out so many links, so many papers or board, so many blueprint of this, and you can easily install it. Your name is ICT Co4U. Here also some any doubt, any query, you can directly ask on my WhatsApp number 9662532418, or you can also send me mail on cknx78@gmail.com. So I am thankful to all. We will come with second part of the fifth chapter in next video. So if you have get this information, this content knowledge, you can share to your friends. And if you have any query, I repeat again, please say comment box and solve your doubts. I am thankful. Thank you very much. We will back in sometimes, some days, for second part of this chapter. Thanks a lot.